कि ना कुछ खाता था ना कुछ पीता था। ये पानी पीने की बात हो रही है दोस्तों, कि ना कुछ खाता था ना कुछ पीता था, तेरी ख्यालों की बारिश में भीगा रहता था। माँ बाप कहते थे तू पागल हो रहा है, एक लड़की के पीछे घायल हो रहा है। तबीयत कुछ खराब रहने लगी थी, गर्मी में सर्दी तो सर्दी में गर्मी लगने लगी थी। अब तो मानो रोज मुझे बुखार हो रहा था, हद से ज्यादा अब मैं बीमार हो रहा था। शायद मुझे प्यार